أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين، والصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير سيدنا ونبينا وشفيعنا إن شاء الله أبي القاسم محمد. اللهم صل عليه وعلى أهل بيته مظاهر جلالك وجمالك، واللعن على أعدائهم الشاكين فيهم المنحرفين عنهم أجمعين. أما بعد، صدق الله تعالى حيث يقول وهو أصدق الصادقين وقوله الحق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، ومن يقترف حسنة نزد له فيه حسنا. صدق الله العلي العظيم. ماه مبارك رمضان، اور آج 17ویں ماہ مبارک رمضان یعنی شب 18، کل کی تاریخ ہوگی شب ضربت امیر المؤمنین سلام اللہ علیہ. اور اسی مناسبت سے میں شروع سے اسی آیہ کریمہ کی تلاوت کر رہا ہوں کہ جہاں حضرت حق جل وعلا کا ارشاد ہے کہ میرے پیغمبر آپ کہہ دیجئے کہ میں رسالت کی اجرت کے سلسلے میں تم سے کوئی مطالبہ نہیں کرتا مگر یہ کہ میرے قرابت داروں سے محبت کرو. وَمَنْ يَقْتَرِفْ حَسَنَةً نَزِدْ لَهُ فِيهِ حُسْنًا، اور جو بھی میری بارگاہ میں حسنہ لے کے آئے گا، نیکی کا مرتکب ہوگا، ارشاد الہی ہے کہ نزد لہو فیہ حسنا، ہم اس کی نیکیوں میں اضافہ کرتے چلے جائیں گے. یہ بات دو گزارشات میں کی جا چکی کہ پورے دین کی اساس عشق اہل بیت ہے، اور اس قرآن کی آیت سے اور گزشتہ تقریر میں جو گفتگو کی گئی کہ من جاء بالحسنت فله خیر منها وهم من فزع يومئذ آمنون، جو ہماری بارگاہ میں نیکی لے کے آئے گا اس کو اس سے بہتر اجر دیا جائے گا، اور ایسے لوگ قیامت کی دہشت سے بچے رہیں گے، اور جو بھی ہماری بارگاہ میں برائی لے کے آئے گا فقبت وجوههم في النار، ان کو اودے مو جہنم میں ڈال دیا جائے گا. گزشتہ تقریر میں، اس سے پہلے والی تقریر سے پہلے والی تقریر میں یہ گزارش کی گئی کہ مراد حسنہ اور نیکی سے محبت اہل بیت ہے، ولایت اہل بیت ہے. مخصوصاً اس حسنہ سے مراد امیر المؤمنین حضرت علی بن ابی طالب سلام اللہ علیہ کی محبت ہے. جیسا کہ حضرت امام جعفر الصادق علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ حب علی حسنہ لا يضر معها سيئة، علی کی محبت وہ نیکی ہے کہ جس کے ہوتے ہوئے کوئی برائی اثر انداز نہیں ہو سکتی. وبغض علی سيئة، اور علی کی دشمنی وہ برائی ہے کہ جس کے ہوتے ہوئے کوئی نیکی کارآمد نہیں ہو سکتی. اور اسی ذیل میں خود رسول اللہ کی بھی حدیث ہے کہ جہاں حضرت نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص روزوں پر روزے رکھتا جائے، نمازوں پر نمازیں پڑھتا جائے، حج پر حج کرتا جائے، کوہ احد کے برابر سونا اور چاندی راہ خدا میں خیرات کرتا جائے، علی اگر تمہاری محبت اس کے دل میں نہیں ہے تو ایسا انسان جنت کی خوشبو نہیں سونگ سکتا ہے. تو پورے اعمال کی قبولیت کا دار و مدار عشق اہل بیت، مخصوصاً عشق امیر المؤمنین سلام اللہ علیہ پر ہے. یعنی اگر ہم لاکھ عبادت کریں، دعا پڑھیں، نمازیں پڑھیں، سو سو رکعت نماز پڑھ رہے ہیں، لیکن اگر عشق علی نہیں ہے تو ہمارے ان اعمال سے کوئی فائدہ نہیں ہے. اس کے بعد گفتگو یہ آئی کہ ٹھیک ہے کہ سارے دین کی اساس اور بنیاد عشق علی پر ہے. خوب، عشق علی کا تقاضا کیا ہے؟ کس کو کہتے ہیں محب علی؟ کس کو کہتے ہیں عاشق علی؟ آیا دعوے کا نام ہے کہ ہم امامہ لگا لیں، قبا پہن لیں، مجلسیں پڑھنے لگے، دعوے دار ہو جائیں کہ ہم عاشق علی ہیں، ہم کو عاشق کہا جائے گا یا ہم کو شیعہ کہا جائے گا؟
इस बुनियाद पर पिछली गुफ्तगू में मैं कुछ रिवायतें जो है वो तैयार करके लाया था सिफात शिया के बारे में, कि जहां अहले बैत ने फरमाया कि हमारे शिया क्या है। मेन जुमला उनके अगर आपको याद हो कल की गुफ्तगू में, कि इमाम ने फरमाया कि हमारा शिया वो है कि जो अमानतदार है। हमारे शिया अहले वफा होते हैं, अहले अमानत होते हैं, अहले वरा होते हैं, अहले तकवा होते हैं। 51 रकत नमाज ये पढ़ते हैं, इनका पेट पाक होता है, इनकी शर्मगाहें पाक होती हैं। यानी न ये हराम गिजा खाते हैं, न कोई हराम अमल अंजाम देते हैं। तो खुलासा पूरी गुफ्तगू का, पिछली तकरीर का ये हुआ कि शियत नाम है इसके साथ साथ अपने आप को गुनाहों से बचाने का। एक चीज तो ये हो गई कि अगर हम गुनाहगार हैं। देखिए एक चीज अगर आप गौर करें, कुरान ये कुरान मजीद की आयतों पर अगर आप गौर करें, इरशाद होता है या अय्युहल्लज़ीना आमनु, ऐ साहिबान ईमान, इत्तकुल्लाह, तक्वा इख्तियार करो। उसके बाद का वकूनु मअस्सादिकीन, और सच्चों के साथ हो जाओ। ये पता है हमको कि सच्चों से साथ का मतलब क्या है। सच्चों से मुराद मौलाए कायनात इमाम हसन इमाम हुसैन जनाब सिद्दीक़ ताहरा है। ये उस आया मुबाहला से, वाकया मुबाहला से साबित है कि सच्चों से मुराद ये। इसलिए इससे पहले परसों की गुफ्तगू में ये अर्ज किया जा चुका है कि कुरान की तफसीर के कई तरीके हैं। मिन जुमला अल कुरान युफस्सिरु बअदहु बअदा, कुरान की बास आयतें बास आयतों की तफसीर करती है। अब यहाँ कुरान ने कहा कि या अय्युहल्लज़ीना आमनु इत्तकुल्लाह वकूनू मअस्सादिकीन, ऐ साहिबान ईमान तक्वा इख्तियार करो और सच्चों के साथ हो जाओ। ये सच्चे कौन है? ये सादिकीन से मुराद कौन है? कुरान ने किसको सादिक कहा है? जब आप उस मुबाहले वाली आयत में जाएंगे कि जहां इरशाद हो रहा है फमन हाज्जक फीहि मिन बादे मा जाअक मिन अल-इल्म फकुल तआलौ नदउ अबनाअना व अबनाअकुम व निसाअना व निसाअकुम व अनफुसना व अनफुसकुम थुम्मा नबतहिल فنجعل لعنت الله على الكاذبين। पैगंबर कुरान नाजिल होने के बाद भी अगर कोई आपसे ईसा के बारे में कज बहसी करता है, कट हुज्जती करता है, तो फकुल आप कह दीजिए, नदउ अबनाअना, हम बुलाते हैं, लाते हैं अपनी औलाद को, बच्चों को, वह अबनाअकुम, तुम अपने बच्चों को लाओ, वह निसाअना व निसाअकुम, हम अपनी औरतों को लाते हैं, तुम अपनी औरतों को लाओ, वह अनफुसना व अनफुसकुम, हम अपनी जानों को लाते हैं, तुम अपनी जानों को लाओ। क्या करना है इनको लाके? तुम नबतहिल, फिर मुबाहला कर ले। मुबाहला करने का मतलब एक दूसरे के ऊपर नफरीन करें। फनजअल लअनतल्लाह अलल काज़िबीन, लाते हैं और जो हम लोगों में झूठा है उस पर अल्लाह की लानत। तो ये पूरा मुबाहला क्यों हुआ है? ताकि ये तय हो कि इसमें सच्चा कौन है, झूठा कौन है। सबको ले आओ, तुम अपने बेटों को, अपने बेटों को, हम अपनी औरतों को, तुम अपनी औरतों को, अपनी जानों को, तुम अपने जानों को। ثم نبتهل فنجعل لعنت الله على الكاذبين, जो झूठा है उस पर अल्लाह की लानत। तो यहां जो मुबाहला हो रहा है वो सच्चे और झूठे का इम्तियाज, आसान तरीका है। अब ये तारीख से पूछिए कि इस मैदान मुबाहला में कौन कौन आया, कौन लोग रुके और कौन लोग चले गए। जो इस मैदान मुबाहला में जम जाए वो सादिक है, जो मैदान मुबाहला से फरार कर जाए मुबाहले से वो काजिब है। अब आइए देखें पैगंबर लाए किसको। रिवायत कहती है कि इस आयत के नुजूल के बाद रसूलुल्लाह ने जनाब फातिमा जहरा इमाम हसन अलैहिस्सलाम की उंगली पकड़ी, इमाम हुसैन को आगोश में लिया, उनके पीछे जनाब सिद्दीक़ ताहरा, उनके पीछे मौलाए कायनात, यानी ये चार लोगों को पैगंबर लेके चले, इमाम हसन, इमाम हुसैन, जनाब सिद्दीक़ ताहरा और अमीर उल मोमिनीन अलैहिस्सलाम को लेके पैगंबर आए मैदान मुबाहला में। मामला क्या है? झूठों पर अल्लाह की लानत हो। अब यहाँ पर आने के बाद जो तारीख कहती है, मुश्तरक मिल करके मुत्तफ़क तारीख ये कहती है कि नसारा नजरान ने कहा इनसे मुबाहला न करो, इसलिए कि हम इनमें ऐसी शख्सियतें देख रहे हैं कि अगर ये हाथ उठा दें तो पहाड़ अपनी जगह से कट जाएगा। उन लोगों ने मुबाहले से इनकार किया।
जिन्होंने इनकार किया वो हुए काफिर। अब जो मुकाबले में आए वो कौन हुए? सादिक। अब वो मुकाबले में कौन है? चार लोग, अली, फातिमा, हसन और हुसैन। जाहिर सी बात है कि यहाँ जमा का सीधा इस्तेमाल होगा, तो ये कौन लोग होंगे? सादिकीन। तो इस मुबाहले की आयत से क्या तय हुआ कि सादिकीन कौन है? अली, फातिमा, हसन, हुसैन अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम, ये है कुरान के रूह से सादिक। उधर कुरान क्या कहता है? या अय्युहल्लज़ीना आमनू इत्तकुल्लाहा वकूनू मअस्सादिकीन, ऐ साहिबाने ईमान तकवा इख्तियार करो और सच्चों के साथ हो जाओ। तो वहां सच्चे क्या हुए? अली, फातिमा, हसन, हुसैन। यहाँ क्या कहा गया? तकवे के बाद सच्चों के साथ हो जाओ। तो अब इसका सीधा तर्जुमा होगा कि नहीं होगा? या अय्युहल्लज़ीना आमनू इत्तकुल्लाह, ऐ साहिबाने ईमान तकवा इख्तियार करो, वकूनू मअस्सादिकीन यानी कूनू मअ अली, كونوا مع فاطمة، كونوا مع الحسن، كونوا مع الحسين عليهم الصلاة والسلام، أي صاحبان الإيمان، تقوى اختيار کرو، سچوں کے ساتھ ہو جاؤ، يعني علي کے ساتھ ہو جاؤ، يعني فاطمة کے ساتھ ہو جاؤ، يعني حسن، يعني حسين، طے ہو گیا نا کہ صادقین سے مراد اس مباہلے کی آیہ کریمہ سے طے ہو گیا کہ یہ چار افراد صادقین، قرآن کہتا ہے ان کے ساتھ ہو جاؤ، یہاں تک کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اب جو ہم آپ کو شیعت کی بات بتانا چاہ رہے ہیں جو پچھلی گفتگو میں ہوئی کہ قرآن کی جو ترتیب ہے اس پر آپ غور کریں۔ قرآن نے کیا کہا پہلے؟ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے صاحبان ایمان تقوی اختیار کرو، اس کے بعد کہا کونوا مع الصادقین۔ قرآن الٹ کے بھی تو پلٹ کے بھی تو کہہ سکتا تھا یا ایھا الذین آمنوا کونوا مع الصادقین واتقوا اللہ، اے صاحبان ایمان سچوں کا ساتھ پکڑو، یعنی علی، فاطمہ، حسن، حسین کا، واتقوا اللہ اور تقوی اختیار کرو۔ اگر قرآن یہ کہہ دیتا تو ہمارے لیے یہ نتیجہ نکالنا آسان تھا کہ پہلے عشق اہل بیت، محبت علی، محبت فاطمہ، محبت حسن حسین، اس کے بعد دیکھا جائے گا، توبہ کر لیں گے، تقوی اختیار کر لیں گے، مومن ہو جائیں گے۔ قرآن نے یہ نہیں کہا ہے، قرآن نے پہلے کونوا مع الصادقین نہیں کہا ہے، قرآن نے پہلے کیا کہا؟ اتقوا اللہ۔ یعنی کیا مطلب؟ یعنی اگر تم کو دعوی محبت علی ہے، دعوی محبت فاطمہ ہے، دعوی محبت حسن و حسین ہے، تو پہلے تم کو دعویٰ نہیں کرنا ہے، پہلے ایمان لاؤ، یا ایھا الذین آمنوا، پہلے ایمان لاؤ، اتقوا اللہ، اس کے بعد تقوی اختیار کرو، جب مومن ہو جاؤ اور جب متقی ہو جاؤ تب قرآن کہتا وَقُولُوا مَعَصَّادِقِينَ، اب دعویٰ کرو کہ تم علی والے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ علی کی محبت کا دعویٰ کرنے سے پہلے تقوی اختیار کرنا، حسن کی محبت کا دعویٰ کرنے سے پہلے تقوی اختیار۔ یہی تو میں نے کل کی گزارش درج کیا جو امام سے روایت ہے کہ شیعتنا اہل التقوی، اہل الورا، اہل الوفا، اہل الامانہ، ہمارے شیعہ صاحبان تقویٰ ہیں، صاحبان ورا ہیں، صاحبان وفا ہیں، صاحبان امانت ہیں۔ ہمارے شیعہ 51 رکعت نماز پڑھتے ہیں، ہمارے شیعہ اللہ اکبر اللہ اکبر، اور جب کسی کے اندر یہ صفات پیدا ہو جائے تو اہل بیت ہے کتنا تعلق ہے؟ اللہ اکبر۔ یاد ہے آپ کو امام نے فرمایا ہمارے شیعہ جہاں بھی ہماری نظروں سے اوجھل نہیں، یہ بیمار پڑتے ہیں تو ان کی بیماری کا ہم احساس کرتے ہیں، ہم بیمار پڑتے ہیں شاید پڑتے ہیں، یہ مقروض ہوتے ہیں ان کا قرضہ ہمارے اوپر ہے، ہم ان کا قرضہ ادا کریں گے۔ تو جہاں اس قدر وہ ہم سے محبت کرتے ہیں تو ہمارے لیے بھی فرض وہی ہے کہ پہلے تقوی اختیار کرو، امانت دار بنو، با وفا بنو، پھر دعویٰ کرو عشق اہل بیت کا، عشق علی کا۔ اور اگر اس طرح کی محبت ہے تو امام فرمائیں گے بیمار تم ہوگے، درد کا احساس ہم کریں گے، تم خوش ہوگے ہم خوشی کا احساس کریں گے، تم مغموم ہوگے ہم غم کا احساس کریں گے۔ یہ تو اتنا، اور ایک جملہ اور کہہ دوں گا، اب وہ تاریخیں آ رہی ہیں جو غم کی تاریخیں ہیں، کل سے عزا شروع ہو جائے گی، لہذا مقدمتاً آج مجھ سے دو چار جملے امیر المؤمنین سلام اللہ علیہ کے سلسلے میں سن لیجئے۔ یا علی حبک ایمان، علی تمہاری دشمنی پر ہے، علی تمہاری دشمنی نفاق ہے، لیکن پھر وہی بات دعوے کا نام نہیں ہے۔ میں آپ کو پہلے ایک داستان سنا دوں پھر آتا ہوں دو چار روایتیں نقل کرتا ہوں جیسا یاد آتا جائے گا۔ کہتے ہیں کہ ایک شخص آیا، یہ
कि इश्क किसको कहते हैं। कल आखिर आखिर मसाइब में यह बात आई थी कि मोहब्बत का मतलब यह है कि जहां महबूब के अलावा कुछ दिखाई नहीं देता, जहां माशूक के अलावा कुछ नहीं दिखाई देता। अगर हम आशिक अली हैं तो अली के अलावा कुछ नहीं, अगर हम आशिक अहले बैत हैं तो अहले बैत के अलावा हमें कुछ नहीं दिखाई देता। करबला में बेटा जो शौहर मर रहा है, शहीद हो रहा है, माँ बेटे को भेज रही है कि साहब वो तो उनकी कुर्बानी है, ये मेरा हदिया। इसका नाम है इश्क। एक शख्स आया अमीरुल मोमिनीन सलामुल्लाह अलैहि की बारगाह, कहता है मौला ने पूछा उससे कौन हो तुम, उसने कहा मैं आपका चाहने। इमाम ने पूछा चाहने वाले हो या दावेदार हो। ये जुमला बहुत तवज्जो से सुनने के लायक है। मौला ने पूछा कौन हो तुम, उसने कहा आपका आशिक चाहने वाला। हजरत ने कहा चाहने वाले हो या दावेदार हो। वो चुप हो गया, क्या जवाब दे। उसने कहा मौला मैं क्या। अच्छा देखिए, ये हम और आप अगर सवाल कर ले किसी से तो सामने वाले को पलट के हमसे पूछने का इख्तियार है कि मौलाना साहब अपने बारे में बताइए, आप कितने मुहिब्बे अली हैं जो दूसरे को इस तरह कह रहे हैं। लेकिन वो मौला खुद पूछ रहे हैं तो कोई एतराज नहीं कर सकता ना। अली ने उससे पूछा कौन, उसने कहा आपका आशिक। हजरत ने कहा आशिक तो बिदावेदार। चुप हो गया। उसने कहा मौला मैं क्या बताऊं, बस इतना जानता हूं कि आपसे मोहब्बत है, इतना जानता हूं कि आपसे इश्क है। इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया मैं बताऊं तुमको। ये बात तवज्जो से सुनिए आप इस दास्तान। मौला ने फरमाया मैं बताऊं तुमको मेरा आशिक कैसा है, मेरा मुहिब कैसा होता है। उसने कहा जी मौला फरमाई सुनिए। हजरत ने फरमाया आंखों को बंद कर। उसने आंख बंद कर ली, चल पड़े। थोड़ी देर के बाद फरमाते हैं आंख खोल दे। उसने आंख खोल दी। अरे कहां आ गए। इमाम ने फरमाया बहुत दूर, अब कूफे में नहीं हो तुम, कूफे से बहुत दूर हो। सामने एक कस्साब की दुकान थी। हजरत ने कहा जाओ वहां से कस्साब के यहां से गोश्त ले आओ। हजरत ने उसको कुछ पैसा दिया, वो गया। भाई साहब मसलन गोश्त दे दीजिए, हम आप दुकानदार होते तो भाई पैसा लिया है गोश्त लो जाओ। लेकिन उसने देखा थी ये आदमी यहां का नहीं लगता है। फर्ज कीजिए अभी आप चीन चले जाइए या कोई चीनी आपके यहाँ आ जाए तो पहचान लिया, कश्मीरी आ जाए यहाँ कश्मीर तो पहचान लिया जाएंगे कि आप इस इलाके के नहीं है। तो कहां भी जहां भी थे उस इलाके के लोगों में और कूफे के लोगों के जो है वो फेस में फर्क था। उसने पहचान लिया कि ये तो यहाँ के नहीं लगते। उसने कहा भाई साहब गोश्त दे दीजिएगा एक जगह। उसने कहा वो तो ठीक है, तुम बताओ तुम कहां से आए, तुम तो यहाँ के रहने वाले नहीं लगते हो। कहा साहब यहाँ के तो नहीं है। कहां से आए हो, इसके मुंह से निकल गया कूफा। कूफा कूफा कहां, वही कूफा जहां अमीरुल मोमिनीन रहते हैं, जहां अली अलैहिस्सलाम रहते हैं। उसने कहा तो यार जब तुम कूफे से आए हो और अली के कूफे से आए हो तो गोश्त खरीद के क्या करोगे। क्या मतलब, क्या अली के यहां से आने वाले को भूख नहीं लगती, गोश्त ले आएंगे पकाएंगे खाएंगे और क्या भूख के थोड़ी रहेंगे। कहा नहीं मेरा मतलब ये नहीं है भाई, जब तुम कूफे से आए हो, सुनिए आप, मेरे मौला के शहर से आए हो तो हमारी जिम्मेदारी है तुम्हारी मेहमान नवाजी करना, तुम खुद क्यों पकाओ खाओगे, चलो हमारे साथ चलो। अब ये क्या करें। अच्छा इसको ये भी एहसास है कि मौला अपने को जाहिर नहीं करना चाहते, वरना क्यों मुझसे कहते जाओ गोश्त ले आओ। तो उसने भी नहीं कहा, उसने ऐसे ही कहा कि कोई बात नहीं है बट मेरी सॉरी हमारे साथ एक साहब और भी है। ये नहीं कहा कि हमारे साथ मौला है जिसकी मोहब्बत में हमको ले चल रहे, हमारे साथ एक साहब और भी है। तो उस साहब ने कहा भाई तुम्हारे साथ एक साहब और भी है, चाहे जो है तो वो भी मौला ही वाले ना। अब वो क्या कहे कि मौला वाले नहीं भाई मौला खुद है। उसने कहा हाँ हाँ हाँ, तो ठीक है आप दोनों हमारे मेहमान है। उसने दुकान बंद की, दोनों लोगों को मौला को और उस सहाबी को लेके आया घर, हुजरा हुजरा साफ करके बिठलाया। बीवी से कहा बहुत जबरदस्त मेहमान है, कूफे से आए हैं, मौला के शहर से आए हैं, बेहतरीन खाने का इंतजाम करो। अब यहां पर मैं आपको एक हदीस सुना दूं जो हमारे सामईन के लिए निहायत मुफीद, खास करके हमारे बच्चों के लिए। एक रिवायत है जहां इरशाद होता है कि इन्नल्लाहा ला युहिब्बुश शाब्बल फारिग, अल्लाह
फालतू जवानों को पसंद नहीं करता। क्या मतलब हुआ फालतू जवानों को पसंद नहीं करता? भैया तो मेहनत करो, पढ़ो, कोई काम करो या जाकर के नौकरी करो। फालतू वक्त बर्बाद करने वाले जवान को अल्लाह पसंद नहीं करता। तो अब चूंकि काम करना जो है वो इबादत है, अलबत्ता ये भी है कि उसको पता ही नहीं था कि ये मौला है, वरना शायद मैं जाता दुकान। उसने कहा आप लोग आराम कीजिए, मैं जरा दुकान होकर के आता हूँ, थोड़ा और कारोबार कर लू। उनका जाइए, वो चला गया। उसके जाने के बाद इसके दो बेटे थे। अच्छा, मौला का हाल तो आप जानते हैं, बच्चों से बड़ा प्यार, बच्चों से बड़ा लगाव। उसके दोनों बच्चे आके मौला से खेलने लगे, यहां तक के हिल मिल गए, दोस्ती हो गई। एक बार कुछ ऐसा हुआ, जज्बाती होकर के उन बच्चों ने कहा अमीरुल मोमिनीन से कि साहब खाना रात का साथ खाएंगे। मौलाए कायनात ने कहा साथ खाएंगे, कोई बात नहीं, वादा का वादा, पक्का का पक्का। बात खत्म हो गई। मगरिब का वक्त आया, मगरिब से थोड़ा पहले उस बंदे खुदा ने कस्साब ने दुकान बंद की, घर आया और आके मुसल्ला बिछाया। कहता भाई देखिए, आप लोगों की किस्मत है कि आप कूफे में रहते हैं, रोज मौला के पीछे नमाज पढ़ते होंगे। अब उससे क्या पता कि मौला बैठे हैं, उनसे ये बात कह रहे हैं, रोज आप लोग मौला के पीछे नमाज पढ़ते होंगे, हमको तो ये सआदत नहीं है, हम तो काफी दूर पड़े हुए हैं। तो चलिए, मौला के पीछे न सही तो मौला के पीछे पढ़ने वालों के पीछे पढ़ने, मौला के सहाबी के पीछे पढ़ने, आप दोनों में से कोई साहब आगे बढ़ जाइए, नमाज पढ़ा दीजिए, मुझको शरफ मिल जाए। कम अज कम अली न सही तो अली के पीछे पढ़ने वालों के पीछे पढ़ लेता हूं मैं। जाहिर सी बात है, कौन आगे बढ़ता है मौला? इसको खुद पता नहीं है कि मेरे घर में आके मौला ए कायनात मुझको नमाज पढ़ा रहे। इश्क इसको कहते हैं। अगर वाकई मोहब्बत है ना, तो तुमको पता भी नहीं चलेगा कि कब आकर के अमीरुल मोमिनीन तुम्हारा काम कर गए। अभी एक वाकया फिर याद आया है, खुदा करे कि इस वाकये के बाद याद रहे कि उसको मैं आपके खिदमत में नकल कर सकूं। नमाज हो गई, नमाज के बाद अब दस्तरखान बिछना है। दस्तरखान बिछ गया, इतने में दक्कुलबाब, दरवाजा खटखटाया गया। इस बंदे खुदा ने जाकर के साहब खाना ने दरवाजा खोला, देखा सामने सिपाही खड़े हैं। क्या बात है भैया, तो तुम्हारे लड़के कहाँ है? लड़के आ गए, दोनों बेटे बेचारे। सिपाहियों ने कहा कैसी शिकायत थी, क्या था पहले से, कितना बड़ा मामला, इसके खिलाफ दर्शना नहीं मानी। लेकिन वजह इश्क अली, वजह मोहब्बत अली। दोनों बेटों का सर उन सिपाहियों ने कलम कर दिया। आप सोचिए, अचानक दस्तरखान बिछा हुआ, मेहमान घर में मौजूद, और दो दो बेटों का कत्ल हो गया, मर्डर हो गया, लाश हाथ में लेके। अच्छा, बाप अगर फर्ज कर लीजिए एक मिनट के लिए, बाप बर्दाश्त भी कर ले, तो कौन सी मां है दुनिया में ऐसी कि जो अचानक औलाद के कत्ल को बर्दाश्त करके चुप रह सकती, चीख नहीं निकलेगी। लेकिन यहां सुनिए आप, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। फिर वही कहता हूं, बड़ी कभी कभी आदमी अगर सोचे ना, तो बहुत गैरत का मकाम है ये अमामा लगाना, बहुत गैरत का मकाम है कबा पहनना, बहुत गैरत का मकाम है रिदा पहनना, अपने आप को खबीब अहले बैत कहना, अपने आप को ज़ाकिर अहले बैत कहना, अपने आप को आलिम इल्म दीन कहना। बड़ी गैरत की बात है जब ऐसी दास्तानें सुनने में आती है, ऐसे आशिक सामने आते हैं, तो कुजा वो हस्तियां, कुजा हम जैसे नालायक। बहरहाल, खुदा करीम है, खुदा रहीम है, बख्शने वाला है खुदा। माह मुबारक रमजान की बरकत, अमीरुल मोमिनीन के तुफैल खुदा अब तक की जो है वो खामियों को दरगुजर फरमा, माफ फरमा, और अब से सच्चा आशिक बनने की तौफीक इनायत फरमा, इंशाअल्लाह, आमीन या रब्बल आलमीन। बच्चों को लेकर के आया, माँ तड़पेगी नहीं तड़पेगी, लेकिन दूरी से चुप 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 चुप, खामोश। बहुत जबरदस्त मेहमान है, जब तक मेहमान खाना न खा ले आवाज न निकालना। इस पर गौर कीजिए आप, कितनी तेज इसका दिमाग चला है, और क्यों ये बात अपनी सोचा से कह रहा है, उन बच्चों की शहीदों की मां से कह रहा है कि आवाज ना निकले जब तक ये खाना ना खा ले। बाकी बात है, कितनी तेज दिमाग। आप अपने ऊपर सोचिए, आप अभी किसी के यहां मेहमान जाइए और उसके यहां कोई कैजुअलिटी हो जाए, कोई हादसा हो जाए, हम हो आप हो कोई भी, उनके घर खाना खाएगा? शायद इस मोमिन के दिमाग में ये होगा,
कि अगर मेहमानों को पता चल गया कि मेरे बेटों का कत्ल हो गया है तो ये खाना नहीं खाएंगे जब तक दफन नहीं हो जाएगा, लिहाजा बात ही ना निकलने दो, पहले मेहमान खाना खा ले उसके बाद। यह ईमान, यह तकवा, यह इश्क अली, यह मोहब्बत अली, मामला अली का नहीं है, मोहब्ब अली का मेहमान। बच्चों की लाश रख दी उसने लाके, बोले आवाज नहीं, चुप। दस्तरखान चुन दिया गया, खाना लगा दिया गया, उसके बाद साहिब खाना कहता है वापस बिस्मिल्लाह। मौलाए कायनात तो सब पता है, कल की मजलिस में नकल किया कि हमारे शिया मशरिक हो या मगरिब जहां भी है उनके साथ जो होता है हमको पता होता है ना। अभी कल मैंने सफात शिया के ज़ैल में नकल किया, इमाम को पता है ना कि क्या हो गया इसके साथ, बल्कि पता था कि क्या होने वाला है, और शायद इसी गरज से इसके यहाँ आए हो कि मुश्किल के नाजिल होने से पहले मुश्किल कुशा इसके यहाँ हो चुके। खाना चुन दिया गया, दस्तरखान लगा दिया गया, बिस्मिल्लाह नोश फरमाइए, सदके जाए मौला दुआ, सदके जाए या अमीर अल मोमिनीन, दुनिया ने आपको नहीं पहचाना मेरे मौला, दुनिया ने आपकी कदर नहीं की मेरे मौला, तुम कितने करीम हो मेरे आका। अस्सलामु अलैका या अव्वल मज़लूमिन गुसबा हक्को, सलाम कायनात के पहले मज़लूम पर। अल्लाह बिस्मिल्लाह नोश फरमाई, इमाम ने फरमाया नहीं, क्यों? तो तुम तो दुकान चले, तुम्हारे बच्चों से हमारी दोस्त, हमने बच्चों से वादा किया था खाना साथ खाएं, हम वादे के पक्के हैं, लिहाजा अपने बच्चों को ले आओ। बच्चे तो कत्ल हो चुके हैं, बच्चों को कहां से लाए? अब वो देखिए उसका ईमान देखिए, अब वो बहाने बना रहा है, वो थक गए हैं और सो गए हैं और जल्दी सो, जो भी अल्लाह आलम नहीं मालूम, बहरहाल उसने बहाने बनाना, क्या क्या बहाने बनाए होंगे वो जानता है, आप खुद अपने तय सोच सकते क्या बहाना बना सकते थे। वो बहाने बनाता जा रहा है, इमाम कहे ना हम वादे के पक्के हैं, हम तो भैया वादा खिलाफी कर नहीं सकते, हमने साथ खाने का वादा किया था, हम तो साथ खाना खाएंगे, आप उसको ले आइए, बच्चों को ले आइए, आप जगाइए उनको, चाहे चुप कीजिए, बहरहाल ले आइए, हम नहीं जानते। जब उसने देखा कि साहब ये तो मेहमान पीछे पड़ गए हैं, मेरा कोई बहाना सुनने को ये तैयार नहीं है, आखिरकार उसको सच कहना पड़ा। सुनिए कहता है साहब मैं क्या अर्ज करूं, जिस अली की मोहब्बत में हमने आप लोगों को मेहमान ठहराया, मेरे बच्चे मुझसे आगे निकल गए। क्या मतलब? इश्क अली में अपनी जान से गुजर गए, उनका कत्ल हो चुका है, उनका मर्डर। अजाब, इतनी बात बड़ी और तुम इसको जो है वो हमसे अभी तक छुपा रहे थे, क्यों? लाओ लाश, कहां है लाश? लाश आई, सरो गर्दन को जोड़ा गया। देखिए मौला चाहते तो उस वक्त भी उनको जिंदा कर सकते थे बेइज़्ने खुदा, लेकिन अकीदा ना खराब हो, कहीं ये खुदा ना समझ बैठे, लिहाजा रिवायत कहती है कि इमाम ने दो रकत नमाज पढ़ी, खुद सजदा किया, यानी मैं खुदा नहीं हूं, बंदे खुदा, और जो करता हूं वो अल्लाह के हुक्म से करता हूं, अल्लाह की अता की बुनियाद पर करता हूं। दो रकत नमाज पढ़ी, सर को सजदे में रखा, रिवायत कहती है कि अभी सजदे शुक्र से मौला ने सर उठाया नहीं था कि वो दोनों बच्चे अशहदु अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह कहते हुए उठ बैठे। अल्लाह, यह इश्क अली, मौला क्या कह के लाए थे, चलो मैं दिखलाऊं मेरे आशिक कैसे होते हैं। समझ में आया? आशिक वो हैं कि जिनको न माल की परवाह है, न औलाद की परवाह है, न जायदाद की परवाह है, जो कुछ है मेरा मौला है। मैंने आपको कहा था एक दास्तान और याद आ गई, उसको सुन लीजिए और आपकी जहमत तमाम कर देता हूं। एक शख्स है, हद मशहूर है, सबाब कदीमी है, जैद जाहिरन नाम था, नस्साज, जैद नस्साज को जिस तरह कहा जाता था। एक बंदा खुदा है, हर शब जुमा जाता है नजफ अशरफ, कूफे की बात है, ये किस्सा कूफे का है, कूफे से हर शब जुमा जाता है नजफ अशरफ
أمير المؤمنين حضرت علي بن أبي طالب سلام الله عليه وسلم. उसके दोस्त ने कहा, तुम कहाँ जाते हो हर शब्द? तो नजफ जाता हूँ जियारत के लिए। यार अब भी चलना तो हमको भी ले जाना, हम भी चलेंगे साथ। ठीक है, ये अपने घर पर इंतजार करता रहा मगर वो दोस्त नहीं आया। आखिरकार वो इंतजार करते करते आजीजा के खुद निकल पड़ा, उसके घर आया, खटखटाया। बीवी ने कहा, क्या है? कभी वो फला साहब है, उनका वो तो गए नजफ का, हमको साथ लेके जाता, वो हो सकता भूल गए हो। उसने सोचा तो निकल चुके हैं तो चलो अकेले ही चलते हैं। बाहर आया, कहता बाहर कूफे के एक कुआं था, मैंने देखा अपने उसी दोस्त को कि उसी कुएं के ऊपर वो गुस्ले जियारत कर रहा है। जैसे उसकी नजर मुझ पर पड़ी, यहाँ पुष्ट पर उसके कुछ जख्म था, उसको उसने छुपाने की कोशिश की। मैंने कहा छुपाओ मत, मैंने देख लिया तुम्हारा जख्म। कसम है उसी मौला की जिसकी जियारत को चल रहे हैं, बताओ ये क्या है? उसने कहा सुनो, अब जब तुमने पूछ लिया है तो सुनो। आज जो तुम देख रहे हो ना, मैं हर शबे जुमा नजफ जाता हूँ, ज़ियारत मौला को जाता हूँ, तुम्हारे ख्याल में बड़ा नेक और मोमिन आदमी हूँ, ऐसा नहीं था। हम 10 दोस्त थे, दसों का काम लूट मार चोरी डाका, और रोजाना एक आदमी के घर बैठक होती थी, शराब कबाब चलता था। एक दिन शबे जुमा थी, नशे में धुत अपने किसी दोस्त के यहां से दावत खा करके आया। जैसे ही घर में पहुंचा, बीवी ने तलवार पकड़ा दी। मैंने कहा ये क्या है? अगली जुमेरात को हमारे यहाँ है नंबर और कुछ नहीं है घर को खाने को, कल को मेरे यहाँ नंबर है, कुछ खाने को नहीं है, जाओ कुछ लूट मार के ले आओ। मैंने देखा शबे जुमा है, जियारत की शब है, जाहिर मिलेंगे रास्ते में। मैं नजफ और कूफे के रास्ते में आके खड़ा हो गया कि कोई ना कोई जाहिर तो मिल ही जाएगा, लूटपाट लेंगे, कल का इंतजाम हो जाएगा। इतने में कुछ साया सा महसूस हुआ, अचानक बिजली चमकी, देखा 2 औरतें हैं। मैं अपने में खुश हुआ, चलो अच्छा है कि अकेला आदमी हूं मैं, औरतों पर आसानी से काबू पा लिया जाएगा। यहां तक कि वो औरतें करीब आ गई, मैंने तलवार के जोर पर उनका जो कुछ भी जेवर वगैरह था, माल असबाब था, पैसा रुपया था, वो लूट लिया। पलटना चाह रहा था तब तक फिर बिजली चमकी, देखा कि इसमें एक बुढ़िया है, उसके साथ एक लड़की निहायत हसीन और जमील और खूबसूरत है। शैतान ने वसवसा शुरू किया, मेरी नीयत बदलने लगी। वो ज़ईफ़ा मेरे पैरों पे पड़ गई कि तुमने जो कुछ माल और असबाब लूटा, हम तुमको माफ करते हैं, बेहल करते हैं, जाओ खाओ पियो मौज करो, तुम्हारे लिए जायज, मगर इस बच्ची की आबरू से मत खेलो। ये यतीम बच्ची है, इसकी माँ मर चुकी है, मैं इसकी खाला हूं, कल इसकी शादी है, रुख्सती है। इसने मुझसे दरखास्त की कि खाला शबे जुमा है, पता नहीं शौहर किस मिजाज का हो, किस टाइप का हो, जाने दे कुछ दिन, न जाने दे, चलो आज शादी से एक दिन पहले हरम अमीरुल मोमिनीन मौला की जियारत कर को आते हैं, ये जियारत के लिए निकली है, इसकी आबरू से मत खेल। जो कुछ तूने माल और असबाब लूटा है, हम तुझे माफ करते हैं, जा, तेरे लिए जायज है उसका इस्तेमाल, लेकिन नशे में धुत शहवत गालिब। आखिरकार जब उस बच्ची ने देखा कि अब कहीं से बचने की कोई सूरत नहीं है, तो उसने रुख किया नजफ की तरफ, कहती है या अली खल्लसनी मिन हाज़ा ज़ालिम, ए अली बचाओ इस जालिम से। कितने में मैंने क्या देखा कि एक सवार चला आ रहा है, उसने अपने घोड़े पर बैठे बैठे मुझसे वहीं से कहा, हट जा इस लड़की के पास से, छोड़ दे इसको। मेरे अंदर जो ताकत का गुरूर था, उस बुनियाद पे मैं मुड़ा, मैंने कहा पहले अपने को बचाओ मुझसे, उसके बाद किसी की सिफारिश करना। ये बात जैसे ही मैंने कही, उस आने वाले ने एक हल्की सी नोक सिर्फ अपनी तलवार की यहां लगा दी, तुम देख रहे हो, और मैं तिल मिला के गिर पड़ा। लेकिन कान में आवाज आ रही है कि जैसे ही मैं गिरा, उस औरत ने रकाब पकड़ ली, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपका बहुत बहुत एहसान, जहां आपने इतना एहसान किया है, इतना और कर दीजिए, हमें नजफ तक पहुंचा दीजिए। आने वाले ने कहा कि नजफ जाके क्या करूं, कमौला की जियारत का, अली की जियारत करना चाहती हो या खाक की?
ये नहीं समझी बात। दोनों खाला बाज, उनका मसला खाक का नहीं है, वह मेरा मौला दफन है, इसलिए जाना चाहती हूँ वहां ज्यारत के लिए। आने वाले ने कहा, अली की जियारत करना चाहती हूँ या खाक की? नहीं समझे ये लोग, चूंकि अली दफन का नहीं, जाओ, अली ने तुम्हारे आने को कबूल कर लिया है। अब इनकी समझ में आया कि हमने जिस अली को पुकारा था, उस अली ले आकर के हमारे या अमीर अल मोमिनीन आपकी शहादत के अय्याम आए। मौला मौला हम सबको अपने आशिकों में शुमार फरमाइए। मौला आज की तारीख थी 17 रमजान, जो रिवायत कहती अल्लाह अकबर। एक चीज सुनाऊं आपको, खिजाब लगाना मुस्तहब है। रसूलुल्लाह खिजाब लगाते थे, इमाम हसन इमाम हुसैन खिजाब लगाते थे बाकायदा। बल्कि एक रिवायत में कहते हैं कि किसी से ऐसी बात हुई, उसने कहा यार तुमने इमाम हुसैन को देखा? कहा हाँ, मक्के में फला जगह देखा था। कहा कुछ बताओ कैसी शक्ल थी? कहा साहब दाढ़ी जब पूरी काली थी, जरा सी अति सफेद थी, नहीं मालूम कि उतना खिजाब कर रखा था या छोड़ रखा था। यानी खिजाब इमामों ने किया है, रसूलुल्लाह ने किया है, मुस्तहब है खिजाब। लेकिन आपको पता है अमीरुल मोमिनीन ने अपनी जिंदगी में खिजाब नहीं किया। मालूम है क्यों खिजाब नहीं किया? रिवायत में किसी ने पूछा इमाम बाकर अलैहिस्सलाम से कि मौला जब खिजाब मुस्तहब है तो आपके जद अली अलैहिस्सलाम ने खिजाब क्यों नहीं किया? इमाम बाकर अलैहिस्सलाम ने फरमाया वो मुंतजिर थे एक मखसूस खिजाब के। वो मखसूस खिजाब क्या है? अब सुनिए वो रिवायत। 17 माह मुबारक रमजान आज की तारीख थी, मस्जिद कूफा, अमीरुल मोमिनीन सलामुल्लाह अलैह कूफे के मिंबर पर बैठ के खुतबा दे रहे हैं। एक तरफ मिंबर के नीचे इमाम हसन, दूसरी तरफ मिंबर के नीचे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के। इतने में मौलाए कायनात खुतबा देते देते रुके, मुड़े पहले इमाम हसन की तरफ, फरमाया बेटा हसन माह मुबारक रमजान के कितने दिन गुजर गए? फरमाया 17 दिन। फिर मुड़े इमाम हुसैन की तरफ, बेटा कितने दिन बाकी है माह मुबारक रमजान के? फरमाया 13 दिन। पीछे मुबारक की तरफ हाथ ले गए, फरमाया बहुत करीब है वो वक्त कि जब इसको यहां से खिजाब कर दिया जाएगा। यानी अमीरुल मोमिनीन पैगंबर ने फरमाया था अली तुम्हारी दाढ़ी को तुम्हारी पेशानी के खून से खिजाब किया जाएगा। अली उस पैगंबर की हदीस के इंतजार में थे, यहां तक के माह मुबारक रमजान की 18वीं आ गई। जिस साल अमीरुल मोमिनीन की शहादत हुई, रिवायत कहती है मौला ने उस साल अपने को अपने बच्चों के दरमियान तकसीम कर दिया था। मौला ने उस साल अपने को अपने बच्चों के दरमियान बांट लिया था। एक दिन अब्दुल्लाह इब्न जाफर के यहाँ होते थे, एक दिन अब्बास के यहाँ होते थे, एक दिन इमाम हुसैन के यहाँ होते। इत्तेफाक से उस दिन 18 को जनाब उम्म कुलसूम के यहाँ थे। बेटी ने बाप के लिए इफ्तार लाके रखी। एक रिवायत और भी है कि जिस साल इमाम की शहादत हुई है ना, चंद लोगों के अलावा इमाम ने नोश नहीं फरमाया। और जब कहा जाता था ऐसा क्यों कहा, नहीं चाहता हूं अरे पेट अल्लाह से मुलाकात कर, बेटी ने लाके दूध रोटी नमक रख दिया। मौलाए कायनात ने गौर से देखा बीवी उम्मे कुलसूम को, फरमाया बेटा तुमने देखा है कभी कि तुम्हारे बाप ने दो चीजों से इफ्तार किया हो, दो सालन इस्तेमाल किया हो? बेटी थी, मोहब्बत थी, चाह नमक हटा ले, दूध से बाबा इफ्तार कर ले। मौला ने फरमाया दूध हटा लो, नमक से इफ्तार किया। अमीरुल मोमिनीन नमक से इफ्तार किया, यहां तक कि रात की तारीकी बढ़ने लगी पूरी रात। रिवायत कहती है अमीरुल मोमिनीन ने इबादत में गुजारी है, कभी मुसल्ले पर जाते थे, कभी वापस आते थे, आसमान को देखते थे,
और फरमाते थे खुदा की कसम ये वही रात है, न मुझसे झूठ कहा गया है न मैंने झूठ सुना है, खुदा की कसम ये वही रात है। यहाँ तक के सहर का वक्त आया, अमीरुल मोमिनीन फिर निकले बाहर, आसमान की तरफ रुख किया, फरमाया गवाह रहना कभी तूने अली का इंतजार नहीं किया है, हमेशा अली ने तेरा इंतजार किया है। कहते हैं कि जनाब उम्मे कुलसूम के यहाँ कुछ बतें थी, शायद इमाम हसन ने या किसी भाई ने हदिये में दिया था, जब जाने लगे तो इन बतों ने इमाम को घेर लिया, चीखना शुरू किया, किसी ने चाहा कि इन बतों को हटा दे, इमाम ने फरमाया दाखुन फइन्नहुन तवाह तत्बउहा नवाह, जाने दो अभी तो ये चीख रही है ना, इनके बाद तो नौहों की आवाजें आएंगी। मौलाए कायनात मस्जिद में आए, लेकिन अली मिनारे हिदायत है, हर हाल में हिदायत की जिम्मेदारी। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। यमलून इब्न मुलजिम लअनतुल्लाह अलैह, यमलून सो रहा था, इमाम ने उस वक्त भी हिदायत की जिम्मेदारी निभाई है। कुरान कहता है ना, इन्नमा अंत मुनज़िर वलिकुल कौमिन हाद, पैगंबर आप नज़ीर है, मुनज़िर है, डराने वाले हैं, और हर कौम के लिए एक हादी है। किसी ने पूछा रसूलल्लाह वह हादी कौन है, तब तक अमीरुल मोमिनीन आ रहे थे, पैगंबर ने फरमाया हाजा अलीउल हाद, ये अली जो आ रहे हैं ये हादी है। तो अली हादी है, हिदायत की जिम्मेदारी मौला ने इस वक्त भी निभाई। इस मलऊन को जगाया, उठ गुलदस्ते अजान पर आए, खुद ही मौलाए कायनात ने अजान दी, उसके बाद मुसल्ले इबादत पर आए। बास कहते हैं नमाज सुबह थी, बास कहते हैं नाफिले सुबह थी, वल्लाहु आलम। पहली रकत का पहला सजदा था मौलाए कायनात, सर को सजदे से उठा रहे थे कि इस मलहून ने पीछे से एक ऐसा वार किया आके तलवार, यहाँ इसको फर्क इसको कहते सर, फर्क मुबारक पर तलवार लगी, इधर तलवार अली के फर्क मुबारक पर चली, उधर जबरहील की आवाज गूंजी, वल्लाह खुदा की कसम हिदायत का मीनारा मुनहदिम हो गया, खुदा की कसम वसीय मुस्तफा कत्ल कर दिए गए, अली मुर्तजा शहीद। ये वो आवाज थी, रिवायत कहती है कि कूफे के हर घर में ये आवाज पहुंची है, कोई ऐसा बशर नहीं था कूफे का जिसके घर में जिब्राइल की आवाज न पहुंची हो। चुनांचे जो लोग घर में थे वो सब भाग खड़े हुए, अल्लाहु अकबर। इधर इब्ने मुलजिम मलऊन जब तक पब्लिक समझे तब तक वो भागा, पब्लिक ने इसको दौड़ाया, लेकिन एक डिस्टेंस है इब्ने मुलजिम में और ये मस्जिद के लोगों में। लेकिन वो जो दरवाजा कूफे का था, जहां से एग्जिट था कूफे का, वहां एक मोमिन का घर था, मैंने कहा ना हर घर में आवाज पहुंची, तो उस वक्त उस घर की औरत ने सुना अपने शौहर के हाथ में तलवार पकड़ाती, ये लो जाओ देखो कैसी आवाज आई, मैंने सुना है कि कोई कह रहा अली कत्ल कर दिए गए। ये मोमिन तलवार लेके निकला, देखा इब्ने मुलजिम बाहर निकल रहा था, कहाँ जा रहे हो, नमाज जमात होने जाए, का बहुत जरूरी काम है, का अली के पीछे नमाज से ज्यादा जरूरी कोई काम है। कहता है मैंने खबर सुनी है आवाज कि किसी ने अली को कत्ल कर दिया है, कहीं तो अली को कत्ल करके तो नहीं भाग रहा है। शेख अब्बास कुमी कहते हैं वो मलऊन कहना चाह रहा था नहीं, लेकिन कुदरतन उसकी जबान से निकल गया हाँ। जैसे उसने कहा हाँ, इस मोमिन ने तलवार निकाल ली और इब्ने मुलजम से लड़ना शुरू किया, लअनतुल्लाह अलैह। इसका फायदा यह हुआ कि वो जो पब्लिक पीछे से आ रही थी मस्जिद से दौड़ाते हुए, और एक डिस्टेंस हो गया था इब्ने मुलजम और नमाजियों के दरमियान, इस मोमिन के रोक लेने की वजह से यह हुआ कि वो पब्लिक पहुंच गई, पब्लिक ने उसको गिरफ्तार कर लिया, ले करके अरेस्ट करके इसको ले आए। अब चलिए वापस दो जुमले, इंशाल्लाह कल से पूरे मसाइब आप सुनेंगे ही मजालिस में, एक हल्का सा इशारा, मस्जिद में आइए, कितनी देर लगती है दो रकत नमाज में, वो भी इस आलम में कि जब बाप के सर पे जरबत लगी हो। रिवायत कहती है मौलाए कायनात मस्जिद में थे, खाक पर पड़े हुए थे, मिट्टी मस्जिद की उठाते थे और अपने जख्म में ऐसी हालत में बहुत लंबा सूरा पढ़ेंगे इमाम हसन अलैहिस्सलाम, बहुत लंबी नमाज होगी। आप अकल से बताइए कितनी देर, दो रकत में, दो मिनट, चार मिनट, पांच, बस ना,
लेकिन इतनी देर में कितनी तेज जहर ने असर किया है। और मजलिस मैंने तमाम की बक्तिया तफसील कल से सुनेंगे आप इंशाल्लाह बक्तिया जाकरीन से, कि नमाज खत्म होने के बाद जब अस्हाब ने चाहा कि मौलाए कायनात को पकड़ा करके घर ले चले फातह खैबर, जिसके हाथ पर दर खैबर था 32 टन का, जहर ने इतना असर किया कि जब लोग अली को उठाते हैं तो अली का पैर जमीन पर टिक नहीं रहा है। अब क्या किया जाए? रिवायत कहती है कंबल टाइप की कोई चीज मोटी या चादर या कंबल टाइप की कोई चीज लाई गई, मौलाए कायनात को उस पर रख दिया गया, चारों कोनों को असहाब ने पकड़ लिया। जैसे ही लेके दरा चले अचानक इमाम हसन की चीख निकल पड़ी, और फितरी बात है बाबा कोई बीमारी नहीं थी, उनको अभी अपने कदमों से चल के आए थे, अचानक इस हालत में तो गिरिया होगा ना। इमाम हसन ने रोना शुरू किया, जैसे ही इमाम रोहे मौलाए कायनात ने इशारे से बुलाया, फरमाया बेटा हसन चुप हो जाओ, कोई नई बात नहीं है मेरे लाल, सबका बाप मरता है, सब यतीम, तुम्हारा बाप भी जा रहा, बेटा रोने की क्या जरूरत है। लेके आगे बढ़े, कहते जैसे ही मस्जिद से बाहर निकले इमाम हुसैन की चीख निकल पड़ी, फिर मौलाए कायनात ने इमाम हुसैन को करीब बुलाया, उनको समझाया बेटा चुप हो जाओ, बेटा सब्र करो, बेटा बर्दाश्त करो, सबका बाप मरता है। अब बस बस तमाम कर दी भाई। इमाम हसन रोए, मौला ने चुप कराया, इमाम हुसैन रोए, मौला ने चुप कराया। जाहिर सी बात है बाप की हालत देख करके इमाम होके मर्द होके जब इमाम हसन हुसैन इस तरह चीख सकते हैं, तो जब मौला को घर लाया गया होगा तो बेटियों का क्या आलम हुआ होगा। कहते हैं लाके जैसे ही बिस्तर पर मौला को लेटाया गया, बेटियों ने रोना शुरू किया, लेकिन वही अली कि जब हसन रोए तो चुप कराया, हुसैन रोए तो चुप कराया, लेकिन घर में जब बेटियों ने रोना शुरू किया तो अब हमारे बुजुर्ग उलमा कहते हैं कि मौलाए कायनात ने बेटियों को चुप नहीं बल्कि खुद बेटियों के साथ बुलंद आवाज से रोना शुरू किया, रोने में बेटियों का साथ दिया। दिल चाहता अर्ज करूं मौला आपकी बेटियां 4 साल 3 साल की नहीं है, आपकी ज़ैनब उम्मे कुलसुम बच्ची नहीं है मौला, लेकिन बेटियां रोई तो आपने चुप नहीं कराया, उनके साथ साथ गिरिया किया आपने, लेकिन हाय करबला का मैदान, 4 बरस की बच्ची है, अपने बगैर सर के बाप के जिस्म से तड़प के रो, और कोई बच्ची को बहलाने वाला। وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ। खुदा हमारी इस अजा को कबूल फरमा, मजीद अजा अहले बैत की तौफीक करामत फरमा, वा आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।